Hello everyone, welcome back to my channel. So today in this video we are going to discuss the expected cutoff marks of MNSSSC 2024, because many of you were asking that, ma'am please tell the cutoff marks, and I'm going to discuss this on my experience because I have given the MNS exam twice, like in the 2023 and in the 2022. So I'm going to tell you on the basis of that trend, so that can be helpful because I know all the processes and the things that are going to happen ahead in your exam. So please stay tuned, and if you are not subscribed to the channel, please subscribe, and this can help you. My all the videos are very beneficial, and this is all those videos are based on my experience, so that can be helpful. So stay tuned for that. And in this video we are going to discuss the expected cutoff, right? Discuss about the expected cutoff marks of for MNSSSC 2024, because many of you were asking that, ma'am please give an idea around the cutoff marks, because the fixed cutoff marks we can't predict, but we can have an idea that okay, this is going to be the cutoff of MNSC 2024, right? So in this video we are going to discuss the expected cutoff, okay? So as all of you know that ki jo MNS ka CBT exam tha, written exam, okay, CBT ka, then uski jo cutoff marks hi marks thi, देन उसके जो कट ऑफ मार्क्स थे वो डिसाइड हो चुके हैं, दैट इज़ 50% मार्क्स, बिकॉज दे हैव ऑलरेडी टोल्ड इन देयर नोटिफिकेशन, द फर्स्ट मेन नोटिफिकेशन. इन दैट नोटिफिकेशन दे हैव क्लियरली मैंशन दैट द कैंडिडेट्स हु आर स्कोरिंग अबव 50% मार्क्स और आर हैविंग 50% मार्क्स आर एलिजिबल फॉर द इंटरव्यू एंड द मेडिकल टेस्ट. बट दिस इज़ नॉट कम्प्लीटली ट्रू, एंड दिस कांट बी ट्रू, बिकॉज दैट वॉट कैन अफेक्ट योर कट ऑफ एंड वॉट कैन अफेक्ट योर कॉल लेटर फॉर द इंटरव्यू. बट before that we are going to discuss some other points that are necessary to keep in mind before to discuss about the cutoff. So as all of you know that the around 25,000 to 30,000 candidates have given the MNS CBT exam, right? And maan lo ki usme se agar 50% candidates ke marks bhi agar 75 se upar aa gaye, matlab kitna hua, around 12,000, theek hai, to वो 12,000 कैंडिडेट्स को नहीं बुला सकते, मतलब 12,000 कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा हो गए, इतनों को तो बुलाएंगे नहीं, ठीक है. तो ये तो हो नहीं सकता कि 50% मार्क्स जो कट ऑफ हैं वो इसलिए नहीं हो सकते, ठीक है. ठीक है, मतलब 75 पर जिनके भी कैंडिडेट्स के 75 पर मार्क्स आ रहे हैं या 50% से अब मार्क्स आ रहे हैं, दे ऑल आर नॉट एलिजिबल फॉर द इंटरव्यू एंड द मेडिकल एग्ज़ाम, ठीक है. तो how will they decide the cutoff, that what will be the cutoff, so now we are going to discuss that thing, okay. They will not call all the candidates who are scoring above 75 marks, now it's clear. And the reason I have told you ki matlab agar maan lo ki agar the 12,000 bhi mat mano, tum uske bhi aadhe kar do, 6,000 candidates, theek hai, 6,000 candidates dekh ke, theek hai, agar 6,000 candidates bhi manoge to utne candidates ko wo tabhi nahi bula sakte hai, hai na, to ye bahut zyada ho jayenge candidates and they can't call that. तो उनका जो कॉलिंग का होता है कि वो एक बार में एक राउंड में फर्स्ट राउंड में कितने कैंडिडेट्स को बुलाते हैं, तो मैं वो बता देती हूँ. फर्स्ट राउंड में मैक्सिमम टू मैक्सिमम 1,000 से 1,500, या मैक्सिमम कर दोगे ना आप तो 3,000 तक जाएंगे, ठीक है. और 3,000 वो वन राउंड में नहीं बुलाते, पहले वो वन फर्स्ट राउंड रखते हैं, ठीक है, वो वेटिंग लिस्ट में कुछ बच्चों के रखते हैं, फिर तो वेटिंग लिस्ट में मिलाकर और टोटल फर्स्ट राउंड का मिलाकर कुछ 3,000 मान लो ये मैक्सिमम है, इतने मैक्सिमम बुला सकते हैं वो, इससे ज़्यादा तो बुलाएंगे ही नहीं, ठीक है. क्योंकि जो सीट्स हैं ना अराउंड 200 सीट्स हैं, ज़्यादा सीट्स नहीं है. इतनी सीट्स के लिए 3,000 कैंडिडेट्स को लाना ये बहुत हो गया, मोर देन इनफ है, तो इसमें से ही वो कलेक्ट करेंगे, ठीक है. अब ये 3,000 कैंडिडेट्स होंगे कौन से, वो एक बार आप उसको देख लेते हैं. तो जो भी बच्चा जिस भी कैंडिडेट के मार्क्स हायर होंगे, मतलब जिन भी 3,000 कैंडिडेट्स के मार्क्स या 2,000 कैंडिडेट्स के मार्क्स हायर होंगे, दे विल बी कॉल्ड फॉर इंटरव्यू, ठीक है. मान लो कि अगर 2,000 जो बच्चे हैं उन्हें सेलेक्ट करने हैं, अगर उनके मार्क्स उनको मिल रहे हैं 110 से लेके 150 वाली कैटेगरी के अंदर, मतलब वो आर स्कोरिंग 110 to 150, दे विल कॉल्ड फॉर देम फॉर द इंटरव्यू एंड मेडिकल एग्ज़ाम. अगर उनको इतने बच्चे 110 और 150 वाली कैटेगरी के अंदर नहीं मिल रहे हैं, अगर वो वाले बच्चे कम हैं जो इतने मार्क्स, जैसे मान लो कि टोटल 25,000 बच्चों में से कुछ है ना, और दिस कैन बी वेरी अकॉर्डिंग 100 से 150 वाले भी हो सकते हैं, ठीक, वो 90 to 150 वाले भी हो सकते हैं, 80 to 150 वाले भी हो सकते हैं, और 75 to 150 वाले भी हो सकते हैं. नाउ लेट मी एक्सप्लेन दिस. ये जो थिंग है ना, जैसे मैंने आपको बोला कि वो कुछ
2000 समथिंग या फिर 3000 समथिंग बच्चों को बुलाएंगे, ठीक है। ये 1500 भी हो सकता है, ठीक। तो जैसे ही उन्हें ये बच्चे बुलाने हैं, अब ये वाले बच्चे कौन से होंगे जो हायर स्कोर कर रहे हैं, मतलब जिनका स्कोर क्या है, अच्छा है, ठीक है। ये बच्चे हो सकते हैं कि उन्हें जो 2000 बच्चे चाहिए, हो सकता है कि वो उन 2000 बच्चों के मार्क्स कितने आ रहे हों, 120 से 150 के बीच में आ रहे हों, ठीक है। तो कट ऑफ क्या जाएगी फिर उस केस में, 120, है ना। मान लो कि अगर जो 2000 बच्चे उन्हें चाहिए उनके मार्क्स जो हैं वो 110 से लेके 150 के बीच में जा रहे हैं, तो कट ऑफ क्या जाएगी फिर, 110। समझ रहे हो, इंटरव्यू के लिए और मेडिकल के लिए दिमाग में आ रहा है थोड़ा बहुत फिर। और मान लो अगर वो कैंडिडेट्स जो 2000 से 3000 के बीच में जो कैंडिडेट्स होने चाहिए, अगर वो वाले 100 to 150 के बीच में आ गए, तो उस केस में कट ऑफ किया जाएगी 100, ठीक है। तो कट ऑफ जो है वो अब पता पड़ गया कि कैसे डिसाइड होगी, मतलब जो भी उन्हें, मतलब उन्हें ऐसा मान के चलो कि उन्हें 2000 से ज़्यादा कैंडिडेट्स नहीं चाहिए, ठीक है। फिर 2000 कैंडिडेट्स वो कौन से वाले होंगे जो ज़्यादा स्कोर कर रहे हैं CBT के अंदर, ठीक है। अगर 2000 वो कैंडिडेट्स उन्हें मिल गई जिनके मार्क्स 120 से 150 के बीच में आ रहे हैं, ठीक है, तो उस केस में कट ऑफ किया जाएगी 120, ठीक। अगर वो कैंडिडेट्स उन्हें 100 मतलब 110 से 150 के बीच में मिले, तो वो कट ऑफ किया जाएगी 110। अगर वो कैंडिडेट 100 से 150 के बीच में गई, तो कट ऑफ क्या होगी, 100, ठीक है। और ये ऐसा नहीं है कि 100 जाए, 190 भी जा सकती है, 80 भी जा सकती है, दैट डिपेंड्स ऑन द स्टूडेंट्स, है ना। तो स्टूडेंट्स जो कट ऑफ है वो स्टूडेंट्स के ऊपर डिपेंड करेगी, ठीक है। जो ज़्यादा स्कोर कर रहा है, अगर जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने हायर स्कोर किया है, देन कट ऑफ विल बी हाई। अगर वो कैंडिडेट्स ने कम स्कोर किया है, देन कट ऑफ विल बी लेस। तो अभी समझ में आया कि कट ऑफ किस तरीके से डिसाइड होगी, मतलब उन्होंने जो बोला ना 50% मार्क्स, उसके उनके हिसाब से ऐसा है कि क्वालिफाई तो हैं आप, लेकिन आपको वो बुलाएंगे कि नहीं बुलाएंगे वो डिपेंड करता है कि स्टूडेंट कितना स्कोर कर रहे हैं। मान लो कि बहुत सारे, मतलब 2000 तक या 3000 तक बच्चे ऐसे हैं जो अच्छा स्कोर कर रहे हैं, जैसे 110, 105, 100 वाला ले लो, है ना। तो फिर कट ऑफ क्या जाएगी, 110, 105 के अराउंड, ठीक है। मान लो कि उन्हें 2000 बच्चे मिले ही नहीं उस रेंज में, उन्हें और नीचे आना पड़ा, जैसे 90 तक की रेंज में आना पड़ा, है ना। तो फिर कट ऑफ क्या जाएगी, फिर 90 जाएगी। तो ये डिपेंड, जो मैंने बोला ना कि कट ऑफ जो है वो कैंडिडेट्स पर डिपेंड करेगी, उसका रीज़न यही था कि जिस कैंडिडेट्स के मार्क्स ज़्यादा हैं उनको दे विल बी कॉल फॉर द इंटरव्यू, और उनको 2000 से 3000 से ज़्यादा बच्चों को वो बुलाएंगे नहीं, ठीक है। अब अगला देखो, एक पॉइंट और है, जैसे कुछ लोगों को डाउट आएगा कि सीट्स तो सिर्फ 200 के अराउंड है, तो वो फिर वो 1500 या 2000 या फिर 3000 बच्चों को क्यों बुलाएंगे, तो उसका रीज़न सुनो। अब जितने भी ये जो भी कैंडिडेट्स वो बुलाएंगे, वो सारे मेडिकली फिट नहीं होंगे, ठीक है। इसमें से बहुत सारे, मतलब 50% मान के चलो कि मेडिकली अनफिट हो जाते हैं वो बच्चे, ठीक है। किस कोई वेट में जाता है, कोई हाइट में जाता है, ठीक है। अब आप ये MSc का एग्ज़ाम है, तो इसमें कुछ प्रेगनेंसी के केस में जाएंगे, राइट। तो ये सारी बहुत सी, जैसे कोई आई टेस्ट में चला जाएगा, कोई कान के में चला जाएगा, ईयर वाला जो टेस्टिंग होता है ना, कोई ECG में चला जाएगा, कोई अल्ट्रासाउंड में चला जाता है, तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। मेडिकल एक मेजर रोल प्ले करता है आपके सिलेक्शन में, इसलिए मैं आपको बोलती रहती हूँ कि आप अपनी हेल्थ पर ध्यान दो, है ना। तो इसलिए वो इतने बच्चों को बुलाते हैं। इसमें से घट घट के ना 50%, तो मैंने कुछ ज़्यादा बोल दिया, इससे भी और ज़्यादा मान लो 80%, 75% तक बच्चे जो होते हैं मेडिकल में जाते हैं, 65-75 तक बच्चे जाते ही जाते हैं मेडिकल के अंदर ना, अराउंड 65-70 तो ले ही लो। फिर वो आपका जो इंटरव्यू होता है उसके भी मार्क्स ऐड होते हैं आपके फाइनल मेरिट लिस्ट में, ठीक है। तो इंटरव्यू भी एक मेजर फैक्टर होता है कि आपका इंटरव्यू डिसाइड करता है। एट द एंड जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है उसमें तो सारे ही मार्क्स ऐड होंगे ना, उसमें तो ना जैसे आपका CBT ऐड होगा, आपका इंटरव्यू के मार्क्स ऐड होंगे, आप मेडिकली फिट हो या फिर अनफिट हो वो ऐड होगा, देन आपका फाइनल वाला जो आता है रिजल्ट वो आता है। अभी जो कट ऑफ की बात कर रहे हैं, अभी हम उसकी कट ऑफ की बात कर रहे हैं जो इंटरव्यू के लिए होगा, ठीक है। तो ना आई होप कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए, एंड इफ़ यू हैव एनी फर्दर डाउट देन लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन, आई विल एक्सप्लेन ऑल योर डाउट्स, एंड बिलीव मी इट इज़ द फाइनल ट्रूथ दैट आई हैव टोल्ड यू इन दिस वीडियो, दिस इज द थिंग दैट इज़ गोइंग टू हैपन। तो इसको लाइटली नहीं लेना है, या फिर ऐसा नहीं लेना है कि मैं झूठ बोल रही हूँ या कुछ और। I have given the MNS exam twice and this is their routine. This is the thing that they always follow. मतलब वो एक बार में नहीं बुलाते, सारे बच्चों को नहीं बुलाएंगे, ज़्यादा मैक्सिमम टू मैक्सिमम वो 3000 बच्चों को बुलाते हैं हर साल का, ये हो गया है ना। वो होते हैं क्योंकि जो मेडिकली फिटनेस वाला जो फैक्टर है ना, दैट कैन अफेक्ट योर एग्जाम, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, एंड प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल, एंड इफ यू हैव एनी फर्दर डाउट देन लेट मी इन द कमेंट सेक्शन।